वेलकम टू बेसिक्स ऑफ रोनिन पार्ट 1 विथ राइड विथ ऐश। सो आज के वीडियो में हम बात करेंगे इंजन क्विल स्विच के बारे में। यह है तो काफ़ी छोटी सी चीज़ बट काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल करती है आपके बाइक के लाइफ में। सो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो ये ऑन ऑफ आप सबको पता होगा, बट जब ऑन करते हो तब ये जो आपने स्पेसिफिक आवाज़ जो सुनी ये होती है फ्यूल पंप की आवाज़, जो फ्यूल टैंक के नीचे लगी होती है। उसका बेसिकली काम होता है कि फ्यूल टैंक से फ्यूल लेके इंजन में सप्लाई करना है। सो जब तक अगर आपकी गाड़ी बहुत देर तक स्टैंड बाय है या मॉर्निंग में कोल्ड स्टार्ट करते हो तो जब तक आपका ये आवाज़ कंप्लीट नहीं होता तब तक आपको स्टार्टर नहीं देना है। सो बेसिकली फ्यूल पंप का काम ही ये है, बिफोर आप स्टार्टर बाइक को दो आपके इंजन में वो फ्यूल तब चाहिए होता है। अगर उसके पहले आप आपके बाइक को स्टार्ट कर रहे हो तो आप कहीं ना कहीं आगे जाके आपके इंजन के फ्यूल पंप के साथ में आप खेल रहे हो, उसको डैमेज कर रहे हो। सो आपको ये बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए। सो यस गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड डू फॉलो फॉर नेक्स्ट वीडियोस, नेक्स्ट पार्ट।